दोस्तों भारत में कुछ जगह ऐसी है जहां सूखे की वजह से किसान भूखे मर रहे हैं, लेकिन दोस्तों आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं एक ऐसे ही देश से जिन्होंने इन सब का सलूशन निकाल लिया है। हाँ मेरे दोस्तों, हम बात कर रहे हैं संयुक्त अरब अमीरात की, जहां के वैज्ञानिक दुबई सिटी के आसपास बादल आने का अनुमान लगाते हैं कि कौन सा बादल कहां पहुंचने वाला है, जिसके बाद वैज्ञानिक विमानों की मदद से सोडियम और पोटेशियम क्लोराइड बादलों में छोड़ते हैं, जिससे नमक के अंश बादल में मौजूद पानी में मिलकर भारी हो जाते हैं और बारिश होने लगती है। लेकिन दोस्तों वैज्ञानिकों के मुताबिक इससे दूसरी जगह होने वाली बारिशों में कोई कमी नहीं आती है। दोस्तों इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट में जरूर बताएं और ऐसी और अमेजिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।